हेलो गाइस। उम्मीद है आप लोग खैरियत से हैं सब। तो आज मैं आप लोगों को लेके जाने वाला हूँ दुबई ट्रेन और मोनोरेल की टूर पे। तो स्पेशली जब हम मोनोरेल पे बैठते हैं तो उसका जो पाम जुमेरा है उसका जो व्यू आता है वो आपको दिखाना है मैंने। तो आप लोग वीडियो ज़रूर देखें इन तक और लाइक करके जो है ना अपना सपोर्ट भी शो करें। बहुत शुक्रिया। लेट्स गो। ये हम लोग ट्रम्प की तरफ जा रहे हैं भाई। आज हम ट्रम्प का जो है ना एक्सपीरियंस लेंगे। तो ये अभी हम लोग के पास जा रहे हैं। अभी हम अभी आ गए हैं इधर स्टेशन पे। यहाँ रश नहीं है, सही है। फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है यहाँ पर, तो अच्छा है। तो इधर घूमने के लिए सही है यहाँ पर। तो यहाँ से अभी हम जाएंगे एटलांटिस और साथ साथ में आपको यहाँ का भी व्यू दिखाता चलूँगा यहाँ साथ में। तो आप लोग भी देखें, एंजॉय करें आप लोग। हाँ मत हरें दिया क्या। अभी हम लोग ये फुट ब्रिज लेंगे और इस फुट ब्रिज के साथ ड्राइविंग करके अभी हम लोग टिकट लेके आ गए। तो थोड़ी देर में हम लोग जाएंगे मोनोरेल और आप लोगों को जो है ना वहाँ का व्यू भी दिखाएंगे। तो अभी हम चलते हैं ऊपर। हाँ तो हमारा एक गाइड भी मिली है यहाँ पर, वो हमें बता रही है। गाइस ये पाम जुमेरा का जो है वो एरियल व्यू है और जो ग्रीन लाइट्स आपको दिख रहे हैं ये मोनोरेल का ट्रैक है। तो इसके तकरीबन 4 स्टाफ हैं, लेकिन हम लोग जो जा रहे हैं वो एंड तक जा रहे हैं। तो ये इसका एरिया वैसा है। वो तो होटल जो नज़र आ रहा है एटलांटिस वो एंड में, उसके साथ में जो है वो है क्या कहते हैं वाटर पार्क जो है वो भी आपको नज़र आ रहा है। तो उसके बाद जो है खाली समंदर है और जो है ना ये आर्टिफिशियल बनाया गया। जितना ये जो आइलैंड है ये इसको आर्टिफिशियली बनाया है और एंड में जाके बहुत सारे जो है ना वो बड़े बड़े पत्थर रखे हुए हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। मोनोरेल के लिए आपको अलग से टिकट लेना है। तो जो नॉल कार्ड है वो यहाँ नहीं चलता है। तो उसकी प्राइजेस मैं आपको बता देता हूँ, तो उसमें मैं नीचे मेंशन कर दूँगा, ठीक है। तो वो आप लोग यूज़ कर सकते हो। तो जो नॉल कार्ड है वो यहाँ यूज़ नहीं कर सकते। तो बाकी हम भी देखते हैं यहाँ पर व्यू कैसा रहेगा। तो वैसे यहाँ से भी अभी आप व्यू देख सकते हो, बहुत अच्छा है। आगे की तरफ चलते हैं। और यहाँ से काफ़ी अच्छा व्यू दिख रहा है आपको, देख सकते हैं।
बहुत ज़बरदस्त है, तो आप लोग भी देखोगे। इधर हम आने जाने का है, एटलांटिस एंड तक आप होके आ सकते हो, तो बहुत अच्छा है, तो ज़बरदस्त। अभी हम देखेंगे, जाएंगे, जाके वापस आएंगे। एक रश नहीं है, लोग कम आते हैं, तो मज़ा आता है यहाँ। तो इसके नीचे जो है पूरा आपको पाम जुमेरा का पूरा व्यू नज़र आएगा। तो एक अच्छा वो है, एडवेंचर है, जिसने अगर आना है तो यहाँ पे आ सकता है। क्या एटलांटिस में आ गए, तो लास्ट स्टॉप है। अभी हम नीचे जाएंगे, थोड़ा देखेंगे, उसके बाद फिर वापस चले जाएंगे। अभी हम लोग आए एटलांटिस पहुँचे।
होटल के बेसमेंट पे शायद हम लोग हैं, तो देखते हैं आगे ये कहाँ तक जा सकते हैं। ठीक है, ईरान तो बहुत बड़ा मॉल बना है। शॉपिंग कॉस्ट है। भाई हम लोग है इधर, सही है, सुकून का जगह है यार इधर। क्यों नहीं समंदर मुझे होटल शेयर जाना है। नसेबा है वहाँ समंदर मुझे शेयर है ना, एरो मुझे वो मुझे बस पता नहीं खास क्या है शेयर। ठीक है, अभी हम जा रहे हैं सी व्यू साइड पे। अभी हम लोग आगे भाई एटलांटिस में, और मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं ये वो महंगा वाटर दुनिया का, देखिए एक आइलैंड में बनाया है। ये पूरा बीचों बीच समंदर है, उसके बीच में ये बनाया इन्होंने। अभी हम इधर है, गर्मी काफ़ी है यहाँ पे आज। तो अब यहाँ पे जो है मतलब ये बात नहीं समझ आ रही कि बनाया कैसे। अब ये देखो आप लोग मेरे पीछे, ये पत्थर ये कहाँ से लाए, कैसे जमा किए, ये कुछ नहीं इस अच्छा, ये जो है वाटर पार्क है यहाँ पर, तो उसके भी जो है अलग से टिकट है और काफ़ी महंगा है। तो ये भी एक अच्छा मतलब घूमने के लिए अच्छी जगह है। रेस्टोरेंट